इसकी जोर से आवाज़ चल रही है, खड़ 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 खड़, तो उसका मुख्य कारण है इसके जो पूजे हैं वो ढीले होते हैं। आपको यहाँ टाइट करने पड़ेगा। तो मैं आपको बता देती हूँ कैसे आपको टाइट करना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये आपको इसको ओपन करना है। जैसे कि आप इसको ओपन करिए, आपको यहाँ पर अगर आप इसको यहाँ से पेचकस को डालोगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे आपको नट दिखाई देगा। यहाँ पर इसके अंदर आपको नट दिखाई देगा। तो आप उसको टाइट